गुरमीत सिंह। नमस्कार। नमस्कार, मैं गुरमीत सिंह। आप अब हमारे न्यूरोथेरेपी कैंप में आए हैं। हाँ जी, आपके कैंप जो गुरुद्वारा साहब में लगा हुआ है जी। उसमें मैं आया हूँ। यहाँ पर मेरी जो है अभी थेरेपी, आपको यहाँ आने से पहले क्या समस्या थी? मेरे को सब समस्या सी, मेरा सांस भर जाता था, सांस की ज़्यादा बीमार तो, खांसी भी आ रही थी और आपको? खांसी जुकाम मुझको हो रहा था। अच्छा। अभी ट्रीटमेंट लेने के बाद में आपको कैसा अब लग रहा मुझे है? काफ़ी रिलीफ महसूस कर रहा हूँ अपने आप में। मुझे काफ़ी फ़ायदा इससे नज़र आ रहा है और मैं ये चाहता हूँ कि आगे भी इस तरह का ट्रीटमेंट मैं लूँ ताकि मेरा स्वास्थ्य ठीक रहे। आप क्या कहना चाहेंगे न्यूरोथेरेपी के बारे में? मैं लोगों को कहना चाहता हूँ कि वो आएँ और इनका लाभ उठाएं। इसमें किसी प्रकार का कोई नुकसान शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से नहीं होता है, और दवाइयों से जो जो हमारे शरीर को नुकसान पहुँचता है वो नहीं पहुँचेगा। धन्यवाद।